बच्चों को अगर लग जाए चोट और आपको सता रहा है सर्दी खांसी बुखार तो करें होम्योपैथ के इन दवाइयों का सेवन, मिलेगा जल्दी आराम। बता दें, पूर्णिया के नेताजी चौक समीप होम्योपैथ मेडिकल एसोसिएशन के बैनर तले मुफ्त चिकित्सा शिविर का आयोजन किया गया, जिसमें सैकड़ों मरीजों को मुफ्त डॉक्टरी सलाह के साथ दवाइयां भी दी गई। वहीं जानकारी देते हुए होम्योपैथ मेडिकल एसोसिएशन के सचिव डॉक्टर मनोज कुमार केसरी ने न्यूज 18 लोकल संवाददाता से कहा कि पूर्णिया के नेताजी चौक पर होम्योपैथ के जनक महात्मा हैनीमैन के जन्मदिन को धूमधाम से मनाया गया। वहीं इस मौके पर मौजूद होम्योपैथ के वरीय चिकित्सक भी रहे। उन्होंने कहा, चिकित्सा शिविर लगाकर लगभग सैकड़ों मरीजों को मुफ्त डॉक्टरी सलाह के साथ दवाइयां भी दी गई। साथ ही साथ डॉक्टर मनोज कुमार केसरी ने कहा कि होम्योपैथ के गुणवत्ता इलाज की संपूर्ण जानकारी भी दी गई। उन्होंने कहा कि अभी ज्यादातर लोगों को सर्दी खांसी बुखार होता है, जिससे लोग ज्यादा परेशान होते हैं। तो वहीं परेशान होने की कोई जरूरत नहीं है। होम्योपैथ में साधारण दवाई एकोनाइट 30 को आप 2 बूंद सुबह और 2 बूंद शाम यूज कर आसानी से राहत पा सकते हैं। वहीं अगर बच्चों को चोट लग जाए या जख्म हो जाए तो आप अर्निका 30 का 2 बूंद सुबह और 2 बूंद शाम देकर बच्चों के दर्द से राहत दिला सकते हैं और चोट जल्दी खत्म हो जाएगी। मनोज कुमार केसरी क्या कुछ कहते हैं। होम्योपैथ के जनक डॉक्टर सैमुअल फ्रेडरिक हैनीमैन साहब का 268वां जन्म दिवस मनाया जा रहा है और मानव जाति के लिए महात्मा हैनीमैन ने जो किया वो आज जग जाहिर है। उस समय में, वर्तमान समय में काफ़ी कष्ट में और ये काफ़ी महंगा इलाज हुआ करता था। हमारे महात्मा हैनीमैन साहब भी एलोपैथ के बहुत बड़े डॉक्टर थे, तो उनके मन में एक विचार आया कि कहीं कोई एक ऐसा पैथी हो जिसमें कष्ट रहित और सर्वसाधारण को सुलभ आसानी से दवाइयाँ मिल जाए, तो फिर होम्योपैथ का आविष्कार मतलब उनके दिमाग में ऐसा आया और फिर उन्होंने होम्योपैथ को ईजाद किया और आज उन्हीं को हम लोग श्रद्धांजलि अर्पित करते हुए आज हम लोगों ने उनका जन्म दिवस मनाया 268वां। और इसी उपलक्ष्य में गरीब लोगों के लिए हम लोगों ने निःशुल्क चिकित्सा शिविर का आयोजन आज रखा था और इसमें तकरीबन 800 से 900 रोगी हम लोगों ने देखा और सभी को हम लोगों ने मुफ्त में दवाइयाँ भी बांटी है। और सबसे महत्वपूर्ण बात, हमारे इस शिविर को सफल करने के लिए हमारे बगल के ज़िला कटिहार जिला के भी 6-8 वरिष्ठ डॉक्टरों ने अपना श्रमदान दिया है और उन लोगों के सहयोग से पूर्णिया के और हमारे समाज से भी बम शाह और दिलीप दास, इन लोगों का बहुत अच्छा सहयोग रहा। शिव शंकर प्रसाद बाबू का बहुत सहयोग रहा, जिनके सहयोग से हम इस आयोजन को सफल कर पाए। परिचय बताओ। मेरा नाम हुआ डॉक्टर मनोज कुमार केसरी, पूर्णिया होम्योपैथिक मेडिकल एसोसिएशन के मैं सचिव।